तो दोस्तों फाइनली मेरा स्लाइस का करंट अकाउंट का क्यूआर कोड आ चुका है। आपको मैं अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ। तो ओपन करते हैं, ये देखो स्लाइस का करंट अकाउंट क्यूआर कोड है। कुछ इस तरह मिल जाते हैं हमें दो। उसके बाद एक और इसमें है, दो स्टिकर्स मिल जाएंगे हमें और एक स्टैंड। देख सकते हो कुछ इस तरीके है। ये देखो कैसा लग रहा है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना। ओके, बाय बाय।